नमस्कार पशुपालक साथियों, हरियाणा मुर्रा की खान एक और शानदार मुर्रा का नगीना आप देख पा रहे हैं। बहुत ही शानदार बिगेस्ट अडर की बात करें तो वो भैंस है जो बहुत बड़े अडर की है और हरियाणा से बार बार ऐसा पशुधन निकलता रहता है। फेसबुक पे देख रहे हैं, हमारे पेज को लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें। जोटी कैसी लगी इसके बारे में आप भाई जरूर बताएं।